हेलो दोस्तों, मैं दिनेश केवरा। न्यूज़ टाइम पे आपका स्वागत है। बांग्लादेश से एक अच्छी खबर ये है कि बांग्लादेश की एक प्रमुख इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी वॉल्टन पहली बार भारत को निर्यात करेगी, एक्सपोर्ट करेगी। भारत हालांकि सेल्फ सफिशिएंट है चीज़ों में। यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज हैं जो मैन्युफैक्चर करती हैं। उसमें एलजी भी है, सैमसंग भी है, बाकी कंपनीज भी हैं। ऑटोमोबाइल के सेक्टर में hyundai बहुत बड़ा नाम है इंडिया के अंदर, और उनकी कारें बहुत बिकती हैं। यहाँ पे अब एक खास बात यह है कि एक पहली बार ऐसा ब्रेक थ्रू आया है कि वॉल्टन इलेक्ट्रॉनिक्स, जो कि बांग्लादेश की एक प्रमुख इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट्स की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, जो हाउस होल्ड गैजेट्स भी बनाती है, वो पहली बार, पहले तो यमन वगैरह को करती थी, अब इंडिया को एक्सपोर्ट करेगी। और जानते हैं कितना कि ये 1 लाख रेफ्रिजरेटर्स और 20,000 एयर कंडीशनर इस साल करेगी, वो भी उस कंडीशन में जबकि इंडिया की मार्केट ऑलमोस्ट सेचुरेटेड है। यहाँ पे चीज़ें ग्रो नहीं हो रही हैं, लोग इन चीज़ों को खरीद नहीं रहेंगे। इट्स ए लो डाउन मार्केट, सेचुरेटेड मार्केट राइट नाउ। रादर ये मार्केट थोड़ी कंज्यूमर गुड्स के मामले में डाउन जा रही है, स्लो डाउन है, डीप स्लो डाउन है। और डीप स्लो डाउन के अंदर Hyundai इंडिया का इतनी बड़ी संख्या के अंदर रेफ्रिजरेटर और एयर कंडीशनर्स को खरीदना, वो भी बांग्लादेश से, और उनके प्रोडक्ट के ऊपर यकीन करना, ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। ये छोटा अचीवमेंट नहीं है। एक सैचुरेटेड मार्केट के अंदर, जो स्लो डाउन की जो मार्केट है, उसके अंदर इस सामान को बेचना, जिसकी इंडियन ब्रांड्स जो हैं या इंडियन कोलाबोरेशन के जो ब्रांड्स हैं, उनकी सेल भी बहुत कम हो गई है। तो ये, मैं इसको बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू मानता हूँ। तो इसकी तारीफ करता हूँ कि वॉल्टन ने और Hyundai ने जो आपस में ये समझौता किया है, इट विल गो अ वेरी लॉन्ग वे। चीज़ें हमेशा छोटे से शुरुआत होती हैं, स्मॉल स्मॉल जो चीज़ें होती हैं वो आगे चल के बड़ी हो जाती हैं। तो ये जो एक अच्छी शुरुआत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और मैं समझता हूँ कि इट्स अ साइन ऑफ द बांग्लादेश इंडस्ट्री ऑफ कमिंग ऑफ द एज, कि धीरे धीरे बांग्लादेश की इंडस्ट्री ब्लूम हो रही है और अब उस स्टेज पे आ रही है जहाँ पे ये आराम से जो एक अच्छे कंज्यूमर गुड्स भी हैं उनको इंडिया को एक्सपोर्ट कर सकता है। और ये एक्सपोर्ट्स जो है क्वालिटेटिव एक्सपोर्ट्स हैं, टॉप क्वालिटी एक्सपोर्ट्स हैं, जहाँ पे किसी भी क्वालिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है, कीमत पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। और इंडियन जो आपकी जो क्लाइंटेल है उसको ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें, ये कोलाब्रेशन हुई है। तो बड़ा अचीवमेंट है, ये बड़ा ब्रेक थ्रू है। मैं इस बात की सराहना करूंगा, और मैं इस बात का देखा जाए तो बधाई दूंगा इन दोनों कंपनियों को, और बांग्लादेश को खास तौर से कि ये इस क्षेत्र के अंदर वो आगे आए हैं। तो मेरी ओर से उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। ये बड़ा ब्रेक थ्रू है, छोटा ब्रेक थ्रू नहीं है। कि 1 लाख रेफ्रिजरेटर और 20,000 एसीज इंडिया को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो बड़ा ब्रेक थ्रू है, बड़ी सफलता है ये। तो शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपका चैनल है ये। थैंक यू।